यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरे आम के बाग में कागज पड़े हुए हैं, लेकिन आखिर इनका वहाँ पर काम क्या है? तो मैं आपको बता दूं कि ये किसान की कमाई को बढ़ाने का एक बेहतरीन तरीका है, क्योंकि ये कुछ और नहीं बल्कि फ्रूट बैग है, जिसके अंदर आम के निकलते ही उन्हें डाल दिया जाता है, जिसकी वजह से आम हर तरह की धूप और धूल के साथ साथ कीड़े मकोड़े से भी बचा रहता है, जिसकी वजह से पकने पर आम बहुत ही ज्यादा साफ सुथरा और खूबसूरत लगता है, जिसकी वजह से उसका रेट मार्केट में बढ़ जाता है। मतलब कि इस छोटे से कागज का इस्तेमाल करके किसान अपनी आमदनी को थोड़ा बढ़ा लेते हैं।